क्या नाम है आपका? राम प्रकाश सर। कहाँ से आए हैं? पश्चिम साइड। अच्छा, अस्पताल में कितने दिन पहले आए थे आप? तकरीबन 15 से 20 दिन पहले। क्या परेशानी थी आपको? सर इसकी भी बहुत ज़्यादा परेशानी थी, 1.5 साल से परेशान था सर मैं। अच्छा, तो यहाँ अस्पताल के बारे में आपको किसने बताया था? सर हमारे मोहल्ले के ठाकुर साहब थे, उसने जानकारी दी। अच्छा, तो जब आप अस्पताल में आए, यहाँ से आपको दवा दी गई मेरे द्वारा, तो कितने दिन में आपको आराम होने लगा? सर जैसे ही दवा खाए तकरीबन 5-6 घंटे में रिलीफ मिलना चालू हो गया है। अच्छा, 3 दिन लगातार खाए, 4 दिन पूर्णतः आराम मिल गया। अच्छा, तो मतलब 1.5 साल की आपकी समस्या 4-5 दिन के ट्रीटमेंट से आपको ठीक हो गया, जी सर। है ना? तो जो लोग कहते हैं कि आयुर्वेद बड़ा स्लो काम करता है, उनके लिए क्या कहेंगे आप? सर उनके लिए ये मैं कहूँगा, सर आयुर्वेद जैसा कोई चिकित्सक नहीं है और आयुर्वेद ही लास्ट जड़ है। चलिए, धन्यवाद।